जब वैज्ञानिकों द्वारा दुनिया का सबसे गहरा गड्ढा खोदा गया तो उसके अंदर से ऐसी आवाजें आई जिसे सुनने के बाद तुम्हारे भी रोंगटे खड़े हो जाएंगे। 1970 में रूस के वैज्ञानिकों ने धरती की गहराई जानने के लिए कोला सुपर डीप बोरहोल नाम का प्रोजेक्ट शुरू किया, जिसमें होल करते करते 12 किलोमीटर नीचे पहुंच गए। इतनी गहराई जितना किसी इंसान ने कभी नहीं खोदी थी। लेकिन जब मशीनों ने अजीब आवाजें रिकॉर्ड की तो वैज्ञानिकों ने कहा कि शायद नीचे नरक का दरवाजा है। लेकिन जो रिकॉर्डिंग सामने आई वो किसी भी इंसान की रूह हिला देने के लिए काफी थी। इस आवाज को सुनने से पहले चैनल को सब्सक्राइब कर लो। और ये रही वो आवाजें जो धरती के नीचे से आ रही थी। खेलेगा फ्री फायर।